अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 19 अगस्त 9:30 बजे दरिया सतलुज की ताज़ा तरीन सूरत हाल हाजिर है। वीडियो दोस्तों नाल शेयर करो ताकि उन्होंने पता लग सके कि रेला कितने पहुंचा है। रेला इस टाइम हेड सुलेमान की ते पहुंचना शुरू हो गया है। इस टाइम शदीद रेला उत्थे पहुंचा है। 96,412 क्यूसक का रेला पहुंचा है। गंडा सिंगाले ते अलबत्ता कमी हो रही है, लगातार कमी हो रही है। 2,61,053 हरीके हेड ते भी कमी हो रही है। 2,25,220 क्यूसक ते है। वीडियो दोस्तों नाल शेयर करो। वो आने वाले 24 घंटा के बाद शदीद रेला बाबा फरीद पुल पाक पतन क्रॉस कर सी। 36 घंटा तो बाद शदीद रोला बुक्का पत्तन क्रॉस बहावल नगर क्रॉस कर सी।